अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, अगर आपकी इस्त्री की हीट जो है कम है और कपड़े ठीक से इस्त्री नहीं कर रही, तो उस सिचुएशन में आपने क्या करना है, कैसे करना है और किस चीज़ को आपने रीएडजस्ट करना है, जिसकी वजह से आपकी इस्त्री की हीट जो है वो ठीक हो जाएगी और कम थर्मोस्टेट के ऊपर भी वो जो है वो अच्छा इस्त्री करेगी या प्रेस करेगी। तो इस स्क्रू की जो हमें एडजस्ट करना है वो मैं उसकी तस्वीर एंड पे शेयर कर दूंगा, इसलिए वीडियो को आपने एंड तक देखना है और ताकि आपको ठीक से समझ आ जाए कि आपने उसको कैसे, कौन सी जगह, कैसा इसकी शेप है, कैसी इसकी लुक है। एंटी क्लॉकवाइज आप करेंगे तो इस्त्री की जो स्पीड है वो बढ़ जाती है और वो थोड़ी ही थर्मोस्टेट के ऊपर एकदम से वो हीट आना शुरू हो जाती है। तो इसलिए वीडियो के अंत तक जरूर देखिएगा और वॉच।